अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो ये देखिए व्यूवर्स, आज हम खानसपुर आए हैं और ये हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के सूट्स। ये देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी है, ये सूट्स हैं सारे। और ये देखिए यहाँ पे मोंकी भी बहुत ज़्यादा हैं और यहाँ का वेदर बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये देखिए यहाँ पे फ्लावर्स भी कितने ज़्यादा खूबसूरत हैं। ये देखिए वाइट फ्लावर्स भी हैं और ये सामने मोंकी भी जा रहे हैं। ये देखिए ये इसकी बैक साइड है।